Hello friends, welcome to Bachhav Edutech. I am Bachhav sir, your maths teacher. I will teach you maths part 1 as well as maths part 2. But look, already you know maths is for 100 marks for board exam. Maths 1 50, maths 2 50. Board paper will be of 40 marks for maths 1, 40 marks for maths 2. And 20 marks will be credited as internal marks. But look, there are 6 chapters in Maths 1. Before entering the subject, let us know weightage of each chapter in board exam and paper pattern. Let us see the weightage of each chapter. But look, these are our 6 chapters in algebra. Our first chapter is linear equations in 2 variables. Second chapter is quadratic equations. Third chapter is arithmetic progression. Fourth chapter is financial planning. Fifth chapter is probability. And sixth chapter is statistics. But look there, weightage is, first chapter is for 12 marks in board exam. Second chapter quadratic equation is asked for 12 marks. Third chapter arithmetic progression is asked for 8 marks. Fourth chapter financial planning contributes for 8 marks. Fifth chapter probability is also for 8 marks and sixth chapter statistics is also for 12 marks. So, bachcho log, 40 marks ka paper hota hai apna, means these all chapters are compulsory for 40 marks and with option they are for 60 marks. So, bachcho log, first, second and sixth chapter they are for 12 marks each. So, ye to important chapters apne liye hai, lekin second, third and fourth, sorry, third, fourth and fifth chapter they are for 8 marks each, they contribute 24 marks. So in all 60 marks ka preparation hume karna hai. But chalo, first, second, sixth chapter important hai hi. Lekin third, fourth and fifth chapter they are also important for us. But chalo, hume to 100 out of 100 marks maths mein lane hai, means algebra mein 50, geometry mein 50. So hume to har ek chapter ke upar utna hi dhyan dena hai. क्योंकि 100 out of 100 के लिए सभी चैप्टर्स अपने लिए प्रिपेयर करना जरूरी है और इंपॉर्टेंट भी है. ओके बच्चों, लुक, लेट अस सी बोर्ड क्वेश्चन पेपर पैटर्न फॉर अलजेब्रा. बच्चों लुक, क्वेश्चन 1 ए इज सिलेक्ट द प्रॉपर अल्टरनेटिव 4 मार्क्स. दे विल प्रोवाइड अस 4 क्वेश्चंस एंड ईच वन कैरीज 1 मार्क, मींस टोटल 4 मार्क्स. But look, question 1b is solve the following sub questions. They are providing us 4 no option and 4 marks. Means what? Each sub question carries 1 mark. But look, question 2a is complete the following activities. They are going to provide us 3 activities. Out of them, we have to solve 2 activities. And they are for 4 marks. Means 1 activity carries 2 marks. 2 activities, we will get 4 marks. But you know, question 2's B part is solve the following sub questions. They will provide us 5 sub questions. Out of them, we have to solve 4 and they will carry 8 marks. Means each sub question is for 2 marks. But you know, question 3rd A is complete the following activities. Again, they are providing activities. They will provide us 2 activities. Out of them, we have to solve only 1 and marks 3 marks. Means 1 activity and we will get 3 marks. But your question 3rd B is solve the following sub questions. They are going to provide us 4 questions. Out of them, we have to solve 2 and marks 6. Means each sub question carry 3 marks. But your question 4th is solve the following sub questions. They are providing us 3 questions. Out of them, we have to solve 2. Means marks are 8 marks. Each sub question is for 4 marks. But your question 5th is solve the following sub questions. Only we have to solve 1. They are providing us 2. Marks 3. But you know, this is our question paper pattern. But keep it in mind that question 4th and 5th are out of book questions. Means these questions are not from your textbook. So we have to prepare specially for them. These are the questions. They are called as hot questions, challenging questions, and they are out of book questions. So if you want to get out of marks, 100 out of 100,
means 50 out of 50 from algebra. You have to take care of your fourth and fifth question because they are challenging questions. Of course, we will prepare very nicely for that. So, bachalo, let us start our first chapter of algebra, linear equations in two variables. हमने देखा ही है चैप्टर वाइज वेटेज में कि ये चैप्टर 12 मार्क्स को है, मींस वेटेज अच्छा खासा है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इजी चैप्टर है. तो बच्चे लेट अस फर्स्ट कि लीनियर इक्वेशन किसको बोलते हैं, व्हाट इज लीनियर इक्वेशन. तो बच्चे लोग जिस इक्वेशन का ग्राफ लाइन रहता है, लाइन लीनियर में ही लिखा है, देखो लाइन, जिस इक्वेशन का ग्राफ लाइन रहता है उसे बोलते हैं लीनियर इक्वेशन. जैसे आप लोगों ने लीनियर पॉलिनोमियल्स पढ़े ही है, देखो ये एक इक्वेशन है 2x प्लस 7 इक्वल टू 10. तो बच्चे लोग ये इक्वेशन है, इसकी ऑर्डर एस की जो भी एक्स का जो भी एक्सपोनेंट होता है उसको बोलते हैं ऑर्डर या डिग्री. तो यहां एक्स की ऑर्डर लिखी नहीं है तो इसके ऑर्डर है 1. तो जो इक्वेशन की ऑर्डर या डिग्री 1 होती है उसको बोलते हैं लीनियर इक्वेशन. लीनियर इक्वेशंस मींस इक्वेशन ऑफ डिग्री 1. चलो एक दूसरा इक्वेशन लिखता हूं मैं, 3a प्लस 2b इक्वल टू 7. बच्चे लोग यहां भी a की ऑर्डर लिखी नहीं है मतलब 1 है, b की ऑर्डर भी 1 है, ये भी इक्वेशन ऑर्डर 1 का है मतलब ये भी लीनियर इक्वेशन है. लेकिन दोनों इक्वेशन में फर्क क्या है? तो बच्चे लोग ये लीनियर इक्वेशन इन 1 वेरिएबल, यहां एक ही वेरिएबल है. लेकिन यहां देखो ये भी लीनियर इक्वेशन है लेकिन यहां a एक वेरिएबल है और दूसरा b एक और वेरिएबल है. तो ये है लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स. और बच्चों लोग जब आप दो लीनियर इक्वेशंस इन टू वेरिएबल्स कंसीडर करते हो, जैसे कि ये एक और दूसरा, मैंने दूसरा कुछ ले लिया 2a प्लस 5b इक्वल टू 11, तो ये भी एक लीनियर इक्वेशन है a एंड बी वेरिएबल में, ये भी एक लीनियर इक्वेशन है ए और बी वेरिएबल में. तो अगर इस पेयर को हम कंसिडर करते हैं तो पेयर को बोलते हैं साइमल्टेनियस इक्वेशंस. साइमल्टेनियस इक्वेशंस मींस क्या? अ पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस इन टू वेरिएबल्स. और उसको सॉल्व करके जो भी आंसर आएगा ए बी तो उसको बोलते हैं हम सॉल्यूशन. तो इस चैप्टर में हमें क्या करना है, साइमल्टेनियस इक्वेशंस को सॉल्व करना है. पहले साइमल्टेनियस इक्वेशंस मींस व्हाट? दे आर लीनियर इक्वेशंस, लीनियर इक्वेशंस इन टू वेरिएबल्स. और वो भी एक साथ कितने लीनियर इक्वेशन हो? दो इक्वेशन हो तो उसको क्या बोलते हैं? साइमल्टेनियस इक्वेशंस. तो बच्चे लोग चलो यहां इस चैप्टर में पहले एक्सरसाइज में पहले साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व कैसे करते हैं वो देखते हैं. ढेर सारी अलग अलग मेथड्स है, उसमें से कुछ मेथड्स हम जान लेते हैं और बाद में अपना प्रैक्टिस से 1.1 स्टार्ट करते हैं. तो बच्चे लोग चलो कुछ बुक के नहीं, एक्सरसाइज के नहीं, कुछ अलग सम्स पहले अपनी कंसेप्ट क्लियर करने के लिए कंसिडर करते हैं, थोड़ा उनको जानते हैं. तो चलो थोड़े अलग सम जो बुक में नहीं है लेकिन अपनी कंसेप्ट करने के लिए यूज कर रहा हूं मैं. चलो एक सम लेता हूं मैं, एक्स प्लस वाई इक्वल टू 7, दूसरा है एक्स माइनस वाई इक्वल टू 3 और इनको सॉल्व करना है. बच्चों लोग ऐसे लीनियर इक्वेशन, ऐसे साइमल्टेनियस इक्वेशंस आप लोगों ने शायद 7 से लेके 9 तक सॉल्व पहले ही कर चुके हो. 8 स्टैंडर्ड में भी थे, 7 में भी थे, 9 में भी थे. बच्चे लोग ये साइमल्टेनियस इक्वेशंस है, इसको सॉल्व करना मींस व्हाट? एक्स का आंसर हमें लाना है, वाई का, वाई वेरिएबल का आंसर लाना है. तो चलो, तो बच्चे लोग इसको अलग अलग तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं. जैसे कि चलो ये मेरा इक्वेशन 1 है,
ये मेरा इक्वेशन 2 है। बच्चे लोग अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड करता हूं तो क्या होगा, प्लस वाई माइनस वाई कैंसिल हो जाएगा और एक्स बचेगा, तो एक्स के आंसर से सम को शुरुआत होगी, स्टार्ट होगी। कोई तेज बच्चा, कोई होशियार बच्चा बोलेगा, सर क्या एडिशन करना ही जरूरी है, क्या हम सब्ट्रैक्शन नहीं कर सकते? तो बच्चे लोग तुम सब्ट्रैक्शन करके भी इसको सॉल्व कर सकते हो। जैसे अगर तुम इनको सब्ट्रैक्ट करते हो, सब्ट्रैक्शन लेते हो, तो क्या होगा, x एंड माइनस एक्स विल बी कैंसिल, दे विल बी कैंसिल, और ये y और सब्ट्रैक्शन में माइनस वाई चेंज होकर प्लस वाई बन जाएगा, तो वाई प्लस वाई टू वाई रहेंगे उधर। मीन्स क्या कि कोई भी इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए एक ही मेथड रहेगी, ऐसा नहीं, मेथड्स अलग अलग आपकी क्रिएटिविटी के अनुसार चेंज होते रहेंगे बच्चे लोग। तो चलो यहां मैं एडिशन करके सॉल्व करता हूं, एडिंग वन एंड टू, एडिंग इक्वेशंस वन एंड टू, तो क्या बनेगा, एक्स प्लस वाई इक्वल टू सेवन, एक्स माइनस वाई इक्वल टू थ्री, एडिशन की प्लस वाई माइनस वाई कैंसिल हो जाएगा, एक्स प्लस एक्स टू एक्स एंड सेवन एंड थ्री टेन, तो x इक्वल टू टेन अपॉन टू, x इक्वल टू फाइव। सब्स्टिट्यूटिंग दिस वैल्यू, सब्स्टिट्यूटिंग दिस वैल्यू इन इक्वेशन, इट इज योर चॉइस, आपको इक्वेशन वन लेना है वन ले सकते हो, टू कंसिडर करना है टू कंसिडर करते हो, इट इज योर चॉइस, जो भी आपको इक्वेशन सिंपल लगेगा उसको सिलेक्ट करते रहो। सब्स्टिट्यूटिंग दिस वैल्यू इन इक्वेशन वन, मुझे इक्वेशन वन सिंपल लगा, मैं वन में सब्स्टिट्यूट करूंगा, किसी को इक्वेशन टू सिंपल लगेगा वो अपना टू यूज करे। तो इक्वेशन वन है एक्स प्लस वाई इक्वल टू सेवन, अपने एक्स की वैल्यू आई है फाइव, तो पुट इट 5 प्लस y इक्वल टू 7, y इक्वल टू 7, शिफ्ट 5 टू दैट साइड, इट विल चेंज इट्स साइन, प्लस 5 विल बिकम माइनस 5, y इक्वल टू 7 माइनस 5 2, तो y की आंसर आई 2। तो बच्चों लोग सॉल्यूशन, इसको ऐसे लिखते सॉल्यूशन किसका, x और y का, क्या आया, x फर्स्ट है इक्वेशन में भी, x फर्स्ट पोजीशन है, पोजीशन में है, तो आंसर लिखना चाहिए सॉल्यूशन एक्स वाई, तो आंसर हुआ 5 एंड 2। तो बच्चे लोग एडिशन करके भी इक्वेशंस को सॉल्व किया गया। कोई बोलेगा सर मुझे एडिशन नहीं, कोई जिसके मैथ्स के कंसेप्ट बहुत अच्छे हैं वो इसको अलग वे से भी सॉल्व कर सकता है, अपनी कंसेप्ट्स कितनी अच्छी है उसके ऊपर वो डिपेंड करता है। जैसे कि कोई तेज बच्चा बोलेगा सर आई एम नॉट एडिंग आई विल सब्ट्रैक्ट, तो सब्ट्रैक्टिंग, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन टू फ्रॉम वन, तो x प्लस वाई इक्वल टू सेवन, एक्स माइनस वाई इक्वल टू थ्री, सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन करते टाइम सेकेंड इक्वेशन के साइंस हमेशा चेंज कर लो, यहां प्लस x है उसको माइनस, माइनस बन जाएगा प्लस, प्लस बन जाएगा माइनस, तो अभी सब्ट्रैक्शन में x और माइनस एक्स कैंसिल हो जाएंगे, y प्लस वाई टू वाई, सेवन माइनस थ्री फोर, y इक्वल टू फोर अपॉन टू आफ्टर शिफ्टिंग टू टू दैट साइड, तो y की वैल्यू बन गई फोर अपॉन टू टू। बच्चे लोग नाउ पुटिंग दिस वैल्यू इन इक्वेशन योर चॉइस वन और टू, आपको जो भी इजी लगता है वो इक्वेशन सिलेक्ट करते रहो। Putting this value in equation, मुझे वन आसान लग रहा है, मैं वन यूज करूंगा, तो x प्लस वाई इक्वल टू सेवन, एक्स वाई की वैल्यू अपनी आई है टू इक्वल टू सेवन, एक्स इक्वल टू सेवन आफ्टर शिफ्टिंग प्लस टू इट विल बिकम माइनस टू, सेवन माइनस टू फाइव, तो आंसर आया अपना सॉल्यूशन क्या, एक्स वाई इक्वल टू एक्स पहले फाइव और वाई टू बाद में। तो बच्चे लोग हमने पहले एडिशन की, सॉल्यूशन वही रहा,
हमने सब्ट्रैक्शन करके सॉल्व किया, सॉल्यूशन वही रहा। और भी तरीके हैं, कोई इसको ग्राफिकल मेथड से आगे हमें सीखना ही, ग्राफिकल मेथड से भी इसको सॉल्व करेंगे तो भी आंसर वही रहेगा, इलिमिनेशन मेथड भी यूज की तो भी आंसर वही रहेगा। तो इतना ही ध्यान में रखो कि मैथ्स है, मैथ्स में सॉल्यूशन आंसर वही रहेगा भले आपकी मेथड कौन सी भी हो। चलो और एक सम सॉल्व करते हैं और बाद में अपने एक्सरसाइज की ओर बढ़ेंगे। चलो और एक सम, सम है x माइनस टू वाई इक्वल टू फोर और दूसरा इक्वेशन है 2x प्लस 3y इक्वल टू 22 और टाइटल है अपना सॉल्व द साइमल्टेनियस इक्वेशंस। तो बच्चे लोग चलो फर्स्ट इक्वेशन को बोलते हैं इक्वेशन नंबर वन, इक्वेशन नंबर टू। अगर ये इक्वेशंस प्रॉपर प्लेस में नहीं है, प्रॉपर ऑर्डर में नहीं है, जैसे कि पहले x समझो y इस साइड में नहीं है, इस साइड में है, तो उसको शिफ्ट करके पहले उनको x देन y देन वैल्यू ऐसे ax plus by equal to c ये फॉर्म में लाके उनको सॉल्व करना होता है। यहां तो ऑलरेडी मैंने वैसे ही लिए। तो बच्चे लोग इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को दिस साइमल्टेनियस इक्वेशंस को हमें सॉल्व करना है। तो मैं पूरे साल भर बोलता रहूंगा कि ये मैथ्स है, मैथ्स में अलग अलग मेथड्स हैं, हर एक बच्चा उसकी सोच अलग अलग है। कोई यहां बोलेगा सर मैं y के कोएफिशिएंट सेम करूंगा, मैं y को कैंसिल करने की कोशिश करूंगा। कोई दूसरा बच्चा बोलेगा सर मैं x को कैंसिल करने की कोशिश करूंगा। अलग अलग सोच हो सकती है बच्चों। तो भले मेथड कौन सी भी हो लेकिन अपना आंसर तो एक ही आएगा। चलो मैं क्या करता हूं, पहले मैं y को हटाने की, y कैंसिल करने की कोशिश करता हूं, y रिमूव करने की कोशिश करता हूं। इसके लिए मैं क्या करूंगा, इक्वेशन वन को 3 से मल्टीप्लाई करूंगा और इक्वेशन टू को ऊपर वाले कोएफिशिएंट 2 से मल्टीप्लाई करूंगा। मींस व्हाट, आई विल जस्ट चेंज द कोएफिशिएंट्स, 3 फर्स्ट इक्वेशन के लिए ले लूंगा और 2 या सेकंड के लिए। तो फिर क्या बन जाएगा, अगर मैं पहले इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई करता हूं तो 3 2 जा 6 और सेकंड को 2 से मल्टीप्लाई करता हूं तो यहां भी 2 3 जा 6, दोनों 6 6 हो जाएंगे, y के कोएफिशिएंट सेम। मींस हमें कोशिश कौन सी करनी होती है, तो एक तो y के कोएफिशिएंट सेम करो, एक तो x के कोएफिशिएंट सेम करो। तो मैं चलो पहले y के कोएफिशिएंट सेम करके सॉल्व करता हूं। तो मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाय 3 एंड इक्वेशन टू, इक्वेशन टू बाय 2। ओके, अभी नए इक्वेशंस क्या रहेंगे, वी आर मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाय 3, फर्स्ट इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना है 3 से और इक्वेशन टू, इक्वेशन टू बाय 2। तो क्या हो जाएगा, 3 2 जा 6 वाई यहां भी बन जाएंगे, 2 3 जा 6 वाई यहां भी बन जाएंगे। कोएफिशिएंट सेम करने की हम कोशिश कर रहे हैं। चलो मल्टीप्लाइंग इक्वेशन 1 बाय 3, तो मल्टीप्लाई ईच टर्म बाय 3, 3x माइनस 3 2 जा 6 वाई इक्वल टू 3 4 जा 12। इसको अगला नंबर दे देते हैं इक्वेशन नंबर 3। नाउ मल्टीप्लाइंग इक्वेशन 2 बाय 2, मल्टीप्लाई ईच टर्म 2 2 जा 4x प्लस 2 3 जा 6 वाई 2 इंटू 22 44। अगला नंबर इक्वेशन नंबर 4। ना बच्चे लोग y के कोएफिशिएंट तो सेम हो गए, एक में माइनस वाई है एक में प्लस 6 वाई। तो अगर हमें y को हटाना है, कैंसिल करना है,
तो अभी क्या करना पड़ेगा इधर, अगर तुम ऐड करते हो तो प्लस 6y माइनस 6y विल कैंसिल ईच अदर। सो हमें यहां आके ऐसा सोचना पड़ता है कि हमें अभी y को कैसे हटाना है, एडिशन करके या सब्ट्रैक्शन करके। अगर साइंस अलग अलग है तो एडिशन से हटेंगे, अगर सेम साइन है दोनों माइनस है या दोनों प्लस है तो उसको हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्शन करना पड़ेगा। तो यहां तो क्या एडिशन से वो हटने वाले हैं, तो एडिंग इक्वेशंस 3 एंड 4, 3 4 की एडिशन करते हैं, 3x-6y=12, 4x+6y=44, दोनों की करते हैं एडिशन, तो एडिशन में -6y + 6y दे विल कैंसिल इच अदर, 3x and 4x 7x 12 + 44 56, शिफ्ट 7 टू दैट साइड, 56/7, क्योंकि हमें x की वैल्यू चाहिए तो x को अकेला बना, x=56/7, 7 8 56, तो एक्स की आंसर आ गई 8। ना बच्चा लोग, सब्स्टिट्यूटिंग x=8, सब्स्टिट्यूटिंग x=8 इन इक्वेशन तुम्हारा अपना अपना चॉइस है, जिसको जो भी इक्वेशन हल्का लगे, सिंपल लगे, इजी लगे, 1 2 3 4 वो यूज कर सकता है। हर एक बच्चे का चॉइस अलग अलग रह सकता है। मुझे इक्वेशन 1 ज्यादा सिंपल लग रहा है, उसमें छोटे छोटे कोएफिशिएंट है, इसीलिए मुझे तो इक्वेशन 1 आसान लगता है। किसी को इक्वेशन 4 भी लग सकता है, किसी को इक्वेशन 2 भी लग सकता है, चॉइस अपनी अपनी। सब्स्टिट्यूटिंग x=8 इन इक्वेशन अकॉर्डिंग टू योर चॉइस, माई चॉइस इज इक्वेशन 1। तो इक्वेशन 1 को फिर से लिख लेते हैं, x-2y=4, एक्स की वैल्यू आई है अपनी 8-2y=4। बच्चों माइनस कुछ लोगों को थोड़ा डिफिकल्ट लगता है, तो मैं -2y को ही शिफ्ट कर देता हूं उधर, तो -2y क्या बन जाएंगे, +2y, माइनस को प्लस कन्वर्ट कर दिया उधर गया, 8 shift 4 टू दिस साइड, 8-4, 8-4 = 2y, 4/2 मल्टीप्लिकेशन 2 विल बी फॉर डिवीजन, तो y=4/2, तो y की वैल्यू बन गई 4/2, 2। तो बच्चों लोग सॉल्यूशन x y क्या रहेगा, इधर x की वैल्यू है 8 और y की वैल्यू है 2, इसको बोलते हैं सॉल्यूशन। तो इसको हमने y के कोएफिशिएंट सेम करके सॉल्व किया है, मेथड इजी है, डिफिकल्ट है नहीं, आंसर 8 तो आया है। लेकिन कोई बच्चा बोलेगा, सर मुझे तो एक्स के कोएफिशिएंट सेम करना ज्यादा सिंपल लगता है। बिल्कुल, जो भी तेज बच्चा है, होशियार बच्चा है, वो क्या सोचेगा, अरे मुझे यहां तो दोनों इक्वेशन को मल्टीप्लाई करने के बाद वाई के कोएफिशिएंट सेम हुए, यहां तो मैं अकेले इक्वेशन 1 को भी मल्टीप्लाई करता हूं 2 से, तो भी इक्वेशन क्या बनेंगे, कोएफिशिएंट क्या हो जाएंगे, सेम। तो बच्चे लोग क्या ये मैथ्स है, हर एक का चॉइस है, ढेर सारे मेथड्स है, तो अलग अलग मेथड्स हो सकते हैं, लेकिन क्या अपना आंसर हमेशा क्या सेम रहेगा, मेथड चेंज हुई तो भी आंसर वही रहेगा। तो बच्चे लोग अभी मैं क्या करता हूं कि इक्वेशन 1 और 2 को ऐसे मल्टीप्लाई करता हूं कि y के बजाय उनके कोएफिशिएंट्स x के सेम हो। अभी मैं x को कैंसिल करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मुझे पहले लेक्चर में आपको यही बताना है कि तुम्हारे हर एक के व्यूज अलग अलग हो सकते हैं। मैं यहां बोलूंगा मल्टीप्लाइंग
इक्वेशन वन बाई टू, इक्वेशन वन को टू से मल्टीप्लाई कर लेता हूं तो हो जाएगा 2x माइनस 2 टू जा 4y एंड 2 4 जा 8, ये हो गया इक्वेशन अगला 3। अभी इक्वेशन 2 में और 3 में अपने y के कोएफिशिएंट सेम है, अभी उनको मैं कैंसिल करने के लिए मुझे कौन सी एक्शन लेनी पड़ेगी उसके ऊपर सोचूंगा। तो बच्चों चलो इक्वेशन 2 और 3 को मुझे कैंसिल करना है, मींस x को मुझे हटाना है। तो बच्चों लोग अगर मैं उनकी एडिशन करता हूं, तो 2 एंड 2 कैंसिल नहीं करेंगे। अगर मैं उसकी सब्ट्रैक्शन करता हूं, तो कैंसिल हो जाएंगे। तो मैं यहां इंस्ट्रक्शन दूंगा सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन 3 फ्रॉम 2, वो भी तुम्हारी चॉइस रहेगी 3 में से 2 सब्ट्रैक्ट करना है या 2 में से 3 सब्ट्रैक्ट करना है, वो भी डिपेंड ऑन यू। सो चलो 2x प्लस 3y इक्वल टू 22। थर्ड इक्वेशन है 2x माइनस 4y इक्वल टू 8, और हमें करनी है सब्ट्रैक्शन। सब्ट्रैक्शन करते टाइम सेकेंड इक्वेशन के साइंस चेंज कर लो, यहां पहले से प्लस है उसको बनाओ माइनस, पहले से माइनस है उसको बनाओ प्लस, माइनस है प्लस है उसको बनाओ माइनस। नाउ सब्ट्रैक्शन में 2x माइनस 2x कैंसिल हो जाएंगे, अभी 3y प्लस 4y क्या बन जाएंगे 7y, 22 माइनस 8 14, y इक्वल टू 14 अपॉन 7, y की वैल्यू आ गई 2। सब्स्टिट्यूटिंग दिस वैल्यू इन इक्वेशन जो भी आपको सिंपल लगे उसको यूज करो, 1, 2, 3 चॉइस आपका है, मुझे तो इक्वेशन 1 ज्यादा सिंपल लगता है। x माइनस 2y इक्वल टू 4, x माइनस 2 चलो y की वैल्यू आई है 2 इक्वल टू 4, x माइनस 4 इक्वल टू 4, x इक्वल टू 4 शिफ्ट माइनस 4 टू दिस साइड प्लस 4, x इक्वल टू 8। सॉल्यूशन x 8 और y 2। तो बच्चे लोग जब हमने y के कोएफिशिएंट सेम किए थे तो भी आंसर क्या था 8 और 2, जब हमने x के कोएफिशिएंट सेम किए तो भी आंसर क्या आया वही। बच्चे लोग इसको अलग मेथड से भी सॉल्व किया जा सकता है, आंसर हमेशा वही रहेगा, अगर मेथड चेंज भी करते हो तो भी। इसको ग्राफिकल मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं, इसको और इलिमिनेशन मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो। तो सिर्फ यही ध्यान में रखो कि मैथ्स में मेथड्स अलग अलग होते हैं। तो बच्चे लोग ये तो अपना प्रैक्टिस सेट 1.1 चालू है, 1.1 के लिए शुरुआत करने वाले हैं। तो 1.1 के बाद जब हम 1.2 में जाएंगे तो और भी मेथड्स अलग अलग सीखने को मिलेगी। बच्चों लोग दिस इज आवर फर्स्ट सम ऑफ प्रैक्टिस सेट 1.1। व्हाट इज द क्वेश्चन, कंप्लीट द फॉलोइंग एक्टिविटी टू सॉल्व द साइमल्टेनियस इक्वेशंस। टू कंप्लीट द फॉलोइंग एक्टिविटी मींस व्हाट, दे विल प्रोवाइड अस ब्लैंक प्लेसेस and we have to fill them with answers. So, but you look, see, our first equation, they have given 5x plus 3y equal to 9. Second equation is 2x minus 3y equal to 12. They have given all these things. They have suggested, let us add equations 1 and 2. So, they have written even addition. 5x plus 3y equal to 9, 2x minus 3y equal to 12, and they have provided blank places. Okay, let's look, start. Let's look, when we will add these two equations, what will happen?
plus 3y minus 3y will cancel each other, and your 5x plus 2x will become below 7x. So here blank space kya aayegi? 7. X is already there. Don't write x. Don't repeat x. But chalo addition chalo hai. 9 plus 12 bolo how much? 21. 9 plus 12. Now but chalo, we have solved for x. X equal to, we have to shift this 7 to that side. So answer will be x equal to 21 upon 7. This multiplication 7 will be for division there. But chalo, now simplify. 21 upon 7. Bolo. 7 threes are 21. So x ka answer aaya 3. बच्चे लोग सिर्फ पूरा सम अगर आपने पढ़ लिया, फुल कंसंट्रेशन से पढ़ लिया, तो कुछ ऐसे भी किस्से सामने आएंगे कि वहां आंसर भी दे दिए थे. जैसे कि देखो, हमने यहां x इक्वल टू 3 आंसर ढूंढा. अरे वो तो पहले से देख के रखा है. इधर क्या लिखा है आगे चल के? प्लेस x इक्वल टू 3 इन इक्वेशन 1 मींस दोज हु आर नॉट कॉन्फिडेंट. अगर वो पूरा सम पढ़ते हैं तो x का आंसर क्या आने वाला था ये भी पता चल जाता है. इधर मीन्स कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आएंगे कि जहां ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है ही नहीं, जैसे कि मेरे इस क्वेश्चन के आंसर दो. अभी मैं दो क्वेश्चन पूछने वाला हूं, दो आंसर. कितने आप होशियार हो देखते हैं. बच्चे लोग, मेरे थैले में क्या है अगर वो आपने जान लिया तो मैं उसमें से एक आम आपको दूंगा. बोलो मेरे थैले में क्या है? सिंपल सा, मैंने बोला मेरे थैले में क्या है, अगर वो आपने बोल दिया तो मैं उसमें से एक आम आपको देने वाला हूं. सिंपल है, मेरे थैले में आम है. अगर मैं बोलता, मेरा दूसरा सवाल, चलो मेरे थैले में कितने आम है, अगर वो आपने बोल दिए तो मैं तीनों के तीनों आम आपको दे दूंगा. तो बोलो कितने आम है मेरे पास? सिंपल से. तो वैसे ही यहां ऑलरेडी उसने देके रखा है प्लेस x इक्वल टू 3 इन द इक्वेशन. तो बच्चे लोग, इधर तो आंसर ओपन था, x इक्वल टू 3 आना चाहिए क्योंकि उधर देके रखा है x इक्वल टू 3. तो ऐसे भी मजाक इधर होते रहेंगे एक्टिविटीज में. सिर्फ क्या, पूरा सम ठीक से पढ़ो, कॉन्सेंट्रेट रहो अपने आप. ये एक्टिविटी वाले क्वेश्चन तो बहुत सिंपल होते हैं. ओके चलो, प्लेस x इक्वल टू 3 इन इक्वेशन 1. क्या है अपना इक्वेशन 1? ये 5x plus 3y equal to 9. 5x plus 3y equal to 9. 9 है, 3y है. Means क्या? हमें 5x बनाना है. 5 into only value of x is what? 3. But 3y as it is है LHS में, 9 भी as it is है RHS में. तो ये दोनों multiply होके, simplify होके वो side में गए हैं. तो 5 3s are 15. After shifting, plus 15 will become minus. They have already given minus, so we have to write only 15. 5 3s are 15. After shifting, it will become minus 15. Minus pahle se hi dekhe rakha hai, to only write 15. Now, bolo bachcho, 9 minus 15. 9 minus 15, 1 is plus, 1 is minus, so subtract. 15 minus 9, what? 6. But sign of greater term. Greater is 15, its sign is minus. When 1 will be plus, 1 will be minus, then we have to subtract them. 15 minus 9, 6, and sign of greater term, minus. But look now, they have shifted 3 here. Means blank place is what? Again, as it is minus 6. Only shifting of 3 is here. Now, 6 upon 3 is what? 2, sign is what? Minus. Y's value is minus 2. Now last is, solution is x, y. First we have to write x, then y. What is the value of x? From there 3, or here you can see it is already given 3. And y's value is minus 2. So our solution is what? 3 minus 2. So bache log, activities hamesha एंजॉय करने की चीज है, और एक्टिविटीज बहुत ही सिंपल होते हैं. ठीक है, चलो
नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे अगले सम सॉल्व। तो आज के लिए इतना काफी है।